कितने केले खा पाता है। आयो गणपति बप्पा, गणपति बप्पा। तो गाइस यार पहले मैं एक हाथ से केला खिला देता हूँ हाथी को, देखते हैं कि क्या होते। ये तो सीधा ही टूट पड़ा गाइस। बाहर निकाल दो, बाहर निकाल के खिलाते हैं एक हाथी। ओ एक ही बारी के अंदर गाइस अपन एक एक केला खाते हैं, और हमारे जो यहाँ पे हाथी है ये एक ही बारी के अंदर पूरे केले चट कर जा रहे हैं। महावत जी अपने हाथी का नाम क्या है? लक्ष्मी। तो गाइस देखते हैं कि अभी हाथी कितने फ्रूट खा पाता है। अभी धीरे धीरे के आई थिंक जो है हाथी को थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो देखते जाते हैं। तब तक मैं आपको दिखाता हूँ यार, देखो यहाँ पे मेरा पैर देखो और हाथी का पैर देखो। भाई मेरे जैसे तो 10 पैर आ जाए इस हाथी के अंदर, और हाइट देखो मुझसे काफी ज्यादा हाइट है यार। अच्छा महावत जी ये हाथी है या हथनी? हथनी है। अच्छा हथनी है। खैर वो तो एक ही बात है यार, हथनी हो चाहे हाथी, अपन तो हाथी बोलेंगे।